दोस्तों, जानवरों के बेहद फनी कारनामे को देखने के लिए तैयार हो जाइए। डोगेश भाई तो खिलौनों के साथ खेल रहे थे, मगर डोगेश भाई के साथ ये क्या हो गया। कौन कहता है जानवरों में लड़ाई नहीं होती है। लगता है डोगेश भाई ने गलत लोगों से पंगा ले लिया। और अब जरा हमारे डोगेश भाई का जलवा देखो।